अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू बर्ड्स हाउस। मेरा नाम है उस्मान अली और एक बार फिर से प्यारे प्यारे परिंदों के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज मैं मौजूद हूँ इंतहाई खूबसूरत से सेटअप पर, जिसकी लोकेशन है PWD इस्लामाबाद। जी व्यूअर्स, काफ़ी अरसे के बाद इनकी शॉप पे मैं आया हूँ। एक दफ़ा पहले भी इनकी वीडियो बना के गया हूँ। बट बर्ड्स के नाम से इनकी शॉप है और माशाल्लाह से एहतशाम भाई यहाँ पे होते हैं और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इन्होंने अपने सेटअप को सजा के रखा हुआ है। व्यूअर्स, ऑस्ट्रेलियन पैरट से लेकर एक्जॉटिक बर्ड्स में जितनी भी वैरायटी है तमाम इनके पास मौजूद होती है। ऑस्ट्रेलियन पैरट है, जावा है, फिंचेस है, डव है, इसके अलावा लव बर्ड्स भी हैं, कॉकटेल्स भी हैं, सन कनोर भी है, चिक कनोर भी है, रिंग नेक है और माशाल्लाह काफ़ी वैरायटी मौजूद है। दाने में काफ़ी वैरायटी इनके पास मौजूद होती है। हर किस्म का फ्रेश दाना इनके पास मौजूद होता है। ऑस्ट्रेलियन पैरट से लेकर एक्जॉटिक बर्ड्स में जितनी भी वैरायटी है तमाम बर्ड्स का दाना इनके पास मौजूद होता है। इनके बर्तन भी इनके पास मौजूद होते हैं और इनकी मेडिसिन, कैल्शियम वगैरह जितनी है, ग्राउंड बर्ड्स की मेडिसिन जितनी है वो भी इनके पास मौजूद होती है। एहतशाम भाई का जो नंबर है वो ऊपर टॉप पे शो हो रहा होगा, आप एहतशाम भाई से रब्ता कर सकते हैं। परिंदों में जितनी भी वैरायटी है, बर्तन, दाना, पिंजरे और इसके अलावा मतलब जो भी इनकी वैरायटी होती है हर आइटम एहतशाम भाई के पास मौजूद होती है। एहतशाम भाई की शॉप का नाम है बर्ड बर्ड्स और इनकी शॉप की लोकेशन है PWD इस्लामाबाद। तो चलें कोई भी टाइम जाया किए बगैर एहतशाम भाई को लाते हैं वीडियो में, एहतशाम भाई से मिलते हैं, पूछते हैं कि इतने प्यारे सेटअप का राज क्या है और माशाल्लाह कब से ये इस फील्ड में है और कब से इनकी शॉप यहाँ पे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम एहतशाम भाई। वालेकुम सलाम। एहतशाम भाई कैसे हैं? ठीक ठाक। एहतशाम भाई सबसे पहले तो ये बताएं, मैं जब भी आपकी शॉप पे आता हूँ ना, आज दूसरी दफ़ा आया हूँ आपकी शॉप पे, एक दफ़ा पहले वीडियो बना के गया था, तो दिल जो है ना मेरा हमेशा गार्डन गार्डन हो जाता है। तो माशाल्लाह इतने खूबसूरत से सेटअप का राज क्या है? बस यार यही कोशिश करते हैं यार, रोज नई से नई चीज लाएं और लोगों का शौक बढ़ाएं। ठीक हो गया। तो माशाल्लाह रेट भी आपके काफी मुनासिब है। बिल्कुल ऐसे ही है, सुनने में आ रहा है। होलसेल का काम करता हूँ। होलसेल का काम करते बड़े हैं। बर्ड्स का और छोटे बर्ड्स का ऑल। ठीक हो गया, ठीक हो गया। तो माशाल्लाह से आपने ये रिंग नेक में देख रहा हूँ, आपने रिंग नेक भी रखे हुए हैं। हाँ जी, रिंग नेक में भी तो काफी इन वैरायटी पर तो है। पाबंदी है जी, इस पे भी पाबंदी है, लेकिन वो भी होते हैं मेरे पास बकायदा, मेरे पास लाइसेंस है। ठीक है, लाइसेंस है आपके पास। ठीक हो गया। तो चले व्यूअर्स को दिखाते हैं। सबसे पहले छोटे बर्ड से स्टार्ट करते हैं। माशाल्लाह ये एहतशाम भाई कौन से परिंदे पड़े? ये ग्रे जावा स्पैरो है। ग्रे जावा। इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं? सर जी ये 2000 का पेयर मिल जाएगा आपको। 2000 रुपए का पेयर मिल जाएगा। ठीक है, फाइनल मिल जाएगा 2000 रुपए का? हो जाएगा, गुंजाइश करेंगे। जो व्यूअर्स वीडियो देख के आएंगे आपसे कांटेक्ट करेंगे, उनके साथ मुनासिब कर लेंगे। और माशाल्लाह ये पाइट डव है। पाइट डव है, इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? पाइट डव है, ये समझ लें पिछले साल यही पेयर होता था 25,000 50,000 का पेयर होता था। अभी इस टाइम जो है आपको 5,000 का पेयर मिल जाएगा। 5,000 रुपए का पेयर दे देंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह खूबसूरत जावा। शाम भाई ये कौन सी जावा है? ये सिल्वर जावा स्पैरो है। सिल्वर जावा जी। इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? सर जी ये पेयर आपको मिल जाएगा 3500 का। 3500 रुपए का मिल जाएगा। व्यूअर्स के साथ खुसूसी डिस्काउंट करेंगे जी। हो जाएगा। ठीक हो गया। माशाल्लाह जी व्हाइट जावा, व्हाइट जावा है। तो शाम भाई व्हाइट जावा जो है 3000 का पेयर है। 3000 रुपए का पेयर है। व्यूअर्स को डिस्काउंट देंगे? जी बिल्कुल। माशाल्लाह जी लव बर्ड में भी आपने वैरायटी रखी हुई है। जी। अल्बाइनो ब्लैक आई, क्या डिमांड कर रहे हैं? अल्बाइनो ब्लैक आई है, 3000 का पेयर है। 3000 रुपए का पेयर है। इसमें डिस्काउंट कितना करेंगे? हो जाएगा, इसमें 500 तक हो जाएगा। 2500 रुपए का पेयर दे देंगे। फाइनल दे दूंगा। ले जी 2500 रुपए का फाइनल दे देंगे जो व्यूअर्स वीडियो देख के आएंगे। माशाल्लाह जी लव बर्ड में ब्लू फिशरी और इसमें कुछ वायलेट के भी पीसेस पड़े हुए हैं। बिल्कुल ऐसे ही। इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं? सर ये भी पेयर आपको 2500 का मिल जाएगा। 2500 रुपए का पेयर दे देंगे। इसमें डिस्काउंट करेंगे? जी सर इसमें भी हो जाएगा। एहतशाम भाई डिस्काउंट करके बताएं कितने का देंगे? सर ये पेयर आपको 2000 का पेयर मिल जाएगा। 2000 रुपए का पेयर मिल जाएगा। माशाल्लाह जी खूबसूरत शानदार ऑफर में। और ये कुछ डव के पीसेस पड़े हुए हैं। सिल्वर डव है। सिल्वर डव है, साथ ब्राउन डव भी है। ये पेयर 1000 रुपए का दे दूंगा। 1000 रुपए का पेयर दे देंगे। माशाल्लाह जी काफी तादाद में डायमंड डव है। डायमंड डव है। इसकी क्या डिमांड करें? डायमंड डव जो है 1500 का पेयर है। ये भी आपके व्यूअर्स को 1200 में मिल जाएगा पेयर। ठीक हो गया। व्यूअर्स आप सोच रहे होंगे कि ऑस्ट्रेलियन जो है वो हर शॉप पे मौजूद होता है और अभी तक हमने ऑस्ट्रेलियन दिखाया नहीं है, तो चले दिखाते हैं। खूबसूरत से ऑस्ट्रेलियन पैरट है। हर शॉप की आन है, हर शॉप की शान है, हर शॉप की जान है। जिस शॉप वाले ने ऑस्ट्रेलियन नहीं रखा हुआ
तो उसने कुछ भी नहीं रखा हुआ। बिल्कुल ऐसे ही। शाम भाई क्या डिमांड कर रहे हैं? ये 700 का पेयर है। 700 रुपए का पेयर दे रहे हैं, माशाल्लाह जी। शाम भाई ने तो पहले ही जो है ना अच्छा रेट दे दिया, अब इसमें क्या डिस्काउंट करवाएंगे? इसमें 600 तक हो जाएगा पेयर। 600 और डिस्काउंट कर देंगे। चलें जी, जबरदस्त हो गया जी। लें जी, सस्ता रेट आ गया, 600 रुपए का पेयर दे देंगे। इसमें कुछ रेड आइस के नजर भी आ रहे हैं मुझे किसी, वो भी इतने में ही देंगे। यही रेट होगा, यही रेट होगा जी। ब्लैक आई ले, रेड आई ले, 600 रुपए का फाइनल पेयर। जो लोग वीडियो देख के माशाल्लाह, कॉकटेल में काफी वैरायटी है आपके पास जी। ये ग्रे कॉकटेल है, ये आप पेयर मिल जाएगा 3000 का। ग्रे कॉकटेल का पेयर 3000 रुपए का। इसी के साथ ही बहुत ही खूबसूरत कॉकटेल की वैरायटी, ये व्हाइट इनो कॉकटेल के पेयर है, रेड आइस। ठीक है, ये पेयर मिल जाएगा 5000 का। 5000 रुपए का पेयर मिल जाएगा। व्हाइट, फुल व्हाइट, पेपर व्हाइट इनो कॉकटेल, 5000 रुपए का पेयर। इसी के साथ ग्रे वाले माशाल्लाह किंग साइज में पीसेस पड़े हुए हैं आपके पास जी माशाल्लाह। शाम भाई इनकी भी 3000 रुपए का पेयर मिल जाएगा। बिल्कुल ठीक हो गया। कुछ लव बर्ड की वैरायटी दिखाए शाम बिल्कुल। ये भाई। लव बर्ड्स में पेयर है पड़े हुए, ये कर्मिनो है, डेकिनो है, रेड आइज और ब्लैक आइज। ये पेयर जो है ये 8000 का मिल जाएगा। 8000 रुपए का पेयर मिल जाएगा जी। क्रिमिनो का, डेकिनो का भी 8000 का देंगे। डेकिनो में हो जाएगा, डेकिनो जो है 6000 का मिल जाएगा पेयर। डेकिनो का पेयर 6000 रुपए का दे देंगे। क्रिमिनो का पेयर आपको 8000 रुपए का दे देंगे। शाम भाई की शॉप की लोकेशन है PWD इस्लामाबाद। नंबर जो है वो शाम भाई का टॉप पे शो हो रहा होगा आपको। माशाल्लाह जी, खूबसूरत सा पेयर, क्या ही पेयरिंग की हुई है आपने माशाल्लाह, जबरदस्त मास्किंग में। क्या डिमांड कर रहे थे शाम भाई? सर ये डन फेलो के सेपरेट पेयर है, ये पेयर जो है ये आपको 7000 का मिल जाएगा। 7000 रुपए का पेयर दे देंगे। और माशाल्लाह बताएं इसमें मेल कौन सा है और फीमेल कौन सी है? सर जी ब्लू ऑफलाइन का मेल है और दूसरी फीमेल है। ठीक हो गया माशाल्लाह जी। नॉन नेक बर्ड्स। शाम भाई क्या डिमांड करें इनकी? 3000 का पेयर मिल जाएगा। और जो इसमें ऑफलाइन का पीस है लैटिनो, वो मेल है, वो अकेला पीस जो है 3000 का। ठीक हो गया, वो लटीनो ऑफलाइन ऑफलाइन का। ये सर जी लैटिनो पर स्नाटा का पेयर है, ब्लैक आइज। ये पेयर मिल जाएगा 3000 रुपए का। 3000 रुपए का पेयर दे देंगे माशाल्लाह जी। एक ये खूबसूरत सा पेयर ये बैठा ओलिव यूविंग ऑफलाइन का पेयर है, ये 2500 का मिल जाएगा। और इसी में एक ये 2 पीस पड़े हुए हैं। बिल्कुल, ये पास्टल इनो का पेयर है, ये भी 2500 का पेयर मिल जाएगा। ठीक, पेस्टल इनो का पेयर 2500 रुपए का। शाम भाई क्या डिमांड कर रहे हैं? भाई ये पेयर 5000 रुपए का पेयर दे रहे हैं। डिस्काउंट करेंगे तो शाम भाई? जी भाई हो जाएगा, पक्की बात है। बिल्कुल। ले जी, प्यार मोहब्बत भी करेंगे, डिस्काउंट भी करेंगे, तोता मैना तो नहीं करेंगे? नहीं इंशाल्लाह 4500 का लगा देंगे। ले जी 4500 का लगा देंगे। तोता मैना तो फिर इनके साथ करेंगे ना। हेलो, ये देखें माशाल्लाह जी, माशाल्लाह जबरदस्त माशाल्लाह। तो शाम भाई मैं देख रहा हूँ कि आपकी शॉप में जो है ना बिल्कुल खुले हुए पड़े हुए हैं, बेफिक्र होके आपने जो है ना ये इनको खोल के रखा हुआ है। अफ्रीकन ग्रे का प्रॉपर पेयर है, ये पेयर है, वो मेल बैठा है, ये फीमेल है, प्रॉपर टेम और टॉकिंग और ब्रीडर पेयर है। ठीक है, हिस्ट्री के साथ है जी। माशाल्लाह जी जबरदस्त। तो इनकी क्या डिमांड है? तो शाम ये भाई 2.5 लाख का पेयर है। 2.5 लाख रुपए का पेयर है और माशाल्लाह हैंड टेम है, प्रॉपर टॉकिंग में है। बिल्कुल ठीक है, और बहुत ही जबरदस्त किस्म का है। तो शाम भाई ने इजी होके, बिल्कुल फ्री होके अपनी दुकान में इनको ओपन रखा हुआ है। और पर पूरे हैं, फ्लाई टेम पेयर, नेल टेल फ्लाई ऑल ओके है, पर इनके पूरे हैं, कटे हुए नहीं है। जिस भाई ने भी लेने हैं शाम भाई से रब्ता कर सकते हैं। तो शाम भाई का नंबर वीडियो के टॉप पे शो हो रहा होगा। इसी के साथ माशाल्लाह खूबसूरत सा एक पीस लेके आए हैं। ये भी पूरा पेयर पड़ा हुआ था, शाम भाई एक पीस लेके आए हैं अभी आप। ये भी प्रॉपर टेम और टॉकिंग पेयर है। ये मेल है फीमेल है? ये फीमेल है, मेल जो है टॉकिंग करता है, टेम नहीं है। ठीक है, मेल टेम नहीं है? मेल टेम नहीं है। ठीक है, वो टॉकिंग करता है सिर्फ और सिर्फ। तो माशाल्लाह जी उसको भी दिखाते हैं आपको। वो माशाल्लाह अभी मैं देख रहा था, फेस टू फेस टॉकिंग करता है। बिल्कुल। शाम भाई इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? ये भी पेयर जो है 2.5 लाख का। ये कौन सा पेयर है? ये ब्लैक कैप लोरी। माशाल्लाह खूबसूरत पेयर है जी, क्या ही बात है, जबरदस्त। जितनी इसकी खूबसूरती की बात की जाए कम है, ऐसे ही है। ठीक है माशाल्लाह जी, जबरदस्त क्वालिटी, एग्जीबिशन। बिल्कुल, क्या ही बात है, क्या ही साइज है इनका। क्वालिटी व्यूअर्स आप देख सकते हैं, बहुत ही आला क्वालिटी। शाम में क्या डिमांड कर रहे हैं? सर ये पेयर 5000 का मिल जाएगा। 5000 रुपए का पेयर मिल जाएगा माशाल्लाह जी। जायज पैसे हैं, क्योंकि जो इनका साइज है ना, उस साइज के हिसाब से आप भी कहेंगे जी जायज पैसे। माशाल्लाह होगो में भी काफी पीसेस पड़े हुए हैं आपके पास। क्या डिमांड कर रहे हैं? 3000 का पेयर मिल जाएगा होगो का। 3000 रुपए का पेयर मिल जाएगा माशाल्लाह। कुछ ये भी पड़े हुए हैं और कुछ किंग साइज में ये भी पड़े हुए हैं। 3000 रुपए का पेयर मिल जाएगा होगो का। बढ़ते हैं आगे एग्जॉटिक बर्ड्स की तरफ। माशाल्लाह खूबसूरत सा पेयर, क्या ही बात है, जबरदस्त क्वालिटी।
ये श्याम भाई बताएं कौन सा पेयर है? ये गोल्डन मेंडल रोजीले का पेयर है। ठीक है, श्याम भाई इसकी डिमांड क्या कर रहे हैं? सर ये पेयर 30,000 के। 30,000 रुपए का पेयर है, व्यूवर को डिस्काउंट देंगे? जी पक्की बात है? बिल्कुल। चले जी, माशाल्लाह हाई क्वालिटी और किंग साइज में ये पेयर पड़ा हुआ है। इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? सर ये मैली रोजीला का पेयर है, ये बहुत कम आता है, रियल ब्रीड है। ठीक ये है, जो है 55,000 का पेयर है। 55,000 रुपए का पेयर है और व्यूवर्स को डिस्काउंट देंगे? जी हो जाएगा। व्यूवर्स को डिस्काउंट भी हो जाएगा। 55,000 रुपए का पेयर है। इस पेयर की डिटेल बताएं। सर ये ब्रीडर पेयर है विद हिस्ट्री के साथ। क्या था, इसके साथ 3 बच्चे भी आए थे, एक बच्चों का पेयर सेल कर दिया, उसके अलावा बच्चों में एक फीमेल भी पड़ी हुई है एक्स्ट्रा इसमें। ठीक हो गया, ठीक हो गया। ये ब्रीडर पेयर है विद हिस्ट्री और माशाल्लाह इसी के साथ ही खूबसूरत से कनौर। ये कौन से कनौर हैं? सर ये पाइनएप्पल कनौर है। पाइनएप्पल कनौर। इनकी क्या डिमांड कर रहे थे? ये 15,000 का पेयर है। लेन जी देखें व्यूवर्स, 15,000 रुपए का पेयर दे रहे हैं और डिस्काउंट करेंगे तो श्याम भाई? जी हो जाएगा, डिस्काउंट भी हो जाएगा। और देख सकते हैं आप नेल टेल फ्लाई ऑल ओके में खूबसूरत पीसीस पड़े हुए हैं और जिसे कहते हैं ना साफ पीस, मतलब आप शॉप में जाते हैं और वहां पे कुछ ऐसे पीस पड़े होते हैं जिनके कोई पैर उधड़े हुए होते हैं या उनको देखते हुए अजीब सा लग रहा होता है, लेकिन माशाल्लाह देख सकते हैं कि क्वालिटी आप देख सकते हैं। तो श्याम भाई के बर्ड्स की क्वालिटी जो है ना उस पर कंप्रोमाइज नहीं कर रहे थे श्याम भाई, माशाल्लाह जी। श्याम भाई ये ब्लू टर्कवाइज कनौर है, व्हाइट चेस्ट व्हाइट फुट। ठीक है, ये 2 पेयर पड़े हुए हैं। पहले तो इनका रेट होता था 1,70,000, 2-2 लाख के पेयर सेल भी किए पिछले साल। इस टाइम आपको ये पेयर मिल जाएगा 35,000 का। 35,000 रुपए का पेयर दे देंगे तो श्याम भाई माशाल्लाह जी। खूबसूरत ऑफर, शानदार ऑफर। जिस तरह तो श्याम भाई बता रहे हैं कि लाख लाख 1.5 लाख 2-2 लाख का इनका बिल्कुल पेयर ऐसे ही था और माशाल्लाह जी और हार्ड आइटम थी मार्केट की। मार्केट की हार्ड आइटम थी माशाल्लाह जी। बहुत ही अच्छी ऑफर लगाई हुई है तो श्याम भाई ने। 35,000 रुपए का पेयर दे रहे हैं। ये तो श्याम भाई का नंबर टॉप पे शो हो रहा होगा। अभी ये तो श्याम भाई से राब्ता करें, ऑफर से फायदा उठाएं इससे पहले कि तो श्याम भाई के पास बर्ड्स खत्म हो जाए। बर्ड्स तो खैर खत्म नहीं होते, लेकिन रेट जो है ना वो जो अब नेक्स्ट बर्ड आने वाले हैं, क्योंकि रेट जो है ब्रीडिंग सीजन जो है वो आ चुका है और जो ब्रीडर बर्ड्स है ना वो बहुत कम होने वाले हैं मार्केट में। लेकिन ये तो श्याम भाई ने जो है वो अपने पास क्वालिटी रखी हुई है, ब्रीडर बर्ड्स रखे हुए हैं। अभी ये तो श्याम भाई से राब्ता करें माशाल्लाह से। तो श्याम भाई ये खूबसूरत सा पीस आपने साइड पर छुपा के रखा हुआ है। बस तो श्याम भाई इसकी डिटेल बताएं। सर ये प्रॉपर टेम और टॉकिंग और फ्लाई टेम है, फ्लाइट जहाँ है, मर्जी ले जाएं। और ये आपको मिल जाएगा 35 का। ये मेल है फीमेल है? फीमेल है। ये फीमेल है। 35,000 की फीमेल मिल जाएगी। प्रॉपर टेम है, नेल टेल फ्लाई ऑल ओके है। ठीक है, फ्लाई टेम है। और इसी के साथ नीचे आपने सन कनौर का एक पीस रखा हुआ है। ये भी फीमेल है सन। ये भी फीमेल है जी, 1.5 टेम साल है? एज है। नहीं वाइल्ड है। वाइल्ड है, 1.5 साल एज है, ब्रीडर फीमेल है। श्याम भाई का नंबर टॉप पे शो आ गया। तो श्याम भाई डिमांड क्या कर रहे हैं? सर ये 20,000 की मिल जाएगी। 20,000 रुपए की ये वाली फीमेल मिल जाएगी और ये वाली फीमेल 35,000 रुपए की मिल जाएगी माशाल्लाह। तो श्याम भाई एक चीज तो मैं छोड़ गया हूँ यहाँ से, बहुत ही खूबसूरत से ऑस्ट्रेलियन पैरेट आपने किंग साइज में रखे हुए हैं। नहीं, ऑस्ट्रेलियन नहीं है, रूबिनो बुर्की है। रोजा बुर्की भी कहते हैं, रूबिनो बुर्की भी कहते हैं। श्याम भाई नहीं, ऑस्ट्रेलियन पैरेट है। ओके माशाल्लाह जी, किंग साइज में। ठीक हो गया। श्याम भाई कौन सा आपने बताया ये कि? ये रूबिनो बुर्की। ठीक हो गया माशाल्लाह जी। देख सकते हैं आगे ऑस्ट्रेलियन पैरेट किंग साइज में रजीलो बुर्की के नाम से। श्याम भाई क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? ये जो है 30,000 का पेयर है। 30,000 रुपए का पेयर है माशाल्लाह। तो श्याम भाई जिस तरह इनकी क्वालिटी है उसी तरह इनका जो है रेट भी है ऐसे ही। तो श्याम भाई 30,000 का पेयर दे रहे हैं। व्यूवर्स को क्या डिस्काउंट देंगे? हो जाएगा, इसमें डिस्काउंट अच्छा हो जाएगा। डिस्काउंट अच्छा हो जाएगा जी। नहीं जी, काफी तादाद में श्याम भाई की शॉप पे रोजीलो बुर्की भी मौजूद है, हर किस्म का पैरेट मौजूद है श्याम भाई की शॉप पे। तो श्याम भाई 30,000 रुपए का पेयर है जी ऐसे ही। क्या डिस्काउंट देंगे? रेट दे दें, फाइनल रेट दे देंगे। फुल एंड फाइनल जो है ना, डेड एंड फाइनल 25 का दे दूंगा पेयर। ले जी, सीधा सीधा 5,000 रुपया कम कर दिया तो श्याम भाई ने। 30,000 वाला पेयर 25,000 रुपए में सिर्फ और सिर्फ हमारे व्यूवर्स के लिए। ऐसे ही है। जो वीडियो देख के राब्ता करेंगे तो श्याम भाई से सिर्फ उनके लिए 25,000 रुपए का पेयर है। माशाल्लाह खूबसूरत सा पेयर पड़ा हुआ है और उसको आपने बॉक्स भी दिया हुआ है। ये ब्रीडर पेयर है? जी भाई। श्याम भाई कौन सा पेयर है? येलो साइडेड कनौर का पेयर है, ब्रीडर। ठीक है, ये पेयर मिल जाएगा 15,000 का। 15,000 रुपए का पेयर मिल जाएगा। ये पहले ब्रीड करके आया हुआ है? जी भाई। ठीक हो गया माशाल्लाह जी, खूबसूरत सा। ये कौन सा कनौर है? ये जेंडाई कनौर है, जेंडाई कनौर। झंडाई कनौर। माशाल्लाह जी, यहाँ पे वो पैरेट्स देखने को मिल रहे हैं
जिनके हमने कभी नाम भी नहीं सुने, देखना तो दूर की बात है, नाम भी नहीं सुने। माशाल्लाह एहतशाम भाई बहुत ही खूबसूरत सा पेयर है, क्या डिमांड करे इसकी? सर ये 55,000 का पेयर है। 55,000 रुपए का पेयर दे रहे हैं जी एहतशाम भाई। माशाल्लाह जी इसी के साथ रिंग नेक, माशाल्लाह जी खूबसूरत क्वालिटी में, देख सकते हैं आप, इनका साइज देख सकते हैं। एहतशाम भाई क्या डिमांड कर रहे हैं? सर ये पेयर है ब्रीडर पेयर और टॉकिंग करता हुआ पेयर है। टॉकिंग भी करता है? टॉकिंग करता है, टेम नहीं। ये 15,000 का पेयर मिलेगा। 15,000 रुपए का पेड़ दे देंगे एहतशाम भाई। ब्रीडर पेड़ है और टॉकिंग भी करता है। और माशाल्लाह जी एहतशाम भाई इसी के साथ आपने मिक्स रखे हुए हैं, व्हाइट भी रखा हुआ है, येलो भी रखा हुआ है और ग्रीन भी रखा हुआ है। एहतशाम भाई मैं आपके बात काट रहा हूँ, ये व्हाइट नहीं है, ये डाइल्यूट की फीमेल है, रिंग नेक की। डाइल्यूट की फीमेल है जी। माशाल्लाह जी एहतशाम भाई क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? अलग अलग डाइल्यूट की फीमेल है ना, ये 1,20,000 की है। ठीक और है। इसी के साथ येलो रिंग नेक का पट्टा है, वो आपको मिल जाएगा 25,000 रुपए का। 25,000 रुपए का येलो रिंग नेक का पठा मिल जाएगा। और ग्रीन की फीमेल एक पड़ी हुई है। बिल्कुल, ग्रीन की फीमेल मिल जाएगी 4,000 रुपए की। 4,000 रुपए की ग्रीन की फीमेल मिल जाएगी। माशाल्लाह जी येलो रिंग नेक का पेयर पूरा पड़ा हुआ है, खूबसूरत पेयर पड़ा हुआ है। एहतशाम भाई सर जी ये पेयर मिल जाएगा 70,000 रुपए का। 70,000 रुपए का येलो रिंग नेक का। लास्ट वीडियो में इसकी डिमांड थी 1,15,000 रुपया, और काफी अच्छे के बाद आया हूँ, रेट डाउन हो गया। बिल्कुल 70,000 रुपए का पेयर दे रहे हैं। वैसे भी मार्केट रेट जो चल रहा है ना अभी भी 85, 80, 90 तक जा रहे रेट। ठीक ये है। पेयर लिए ही मुनासिब था, तो इसलिए आपसे मैंने बात ही की। ले जी शाम भाई ने Breeder ऑफर लगा दी है, 85,000 वाला पेयर शाम भाई दे रहे हैं 70,000 रुपए में। ये कौन से ये रिसेसिव फाइट का पेयर है, इसमें ग्रीन रिसेसिव फाइट की फीमेल है, ब्लू रिसेसिव फाइट का मेल है। ये ब्रीडर पेयर है, ये मिल जाएगा 70,000 रुपए का। ये भी 70,000 रुपए का ये भी पेयर मिल जाएगा। इसी के साथ माशाल्लाह एक ये पेयर पड़ा हुआ है, ये डोम फाइट का पेयर है, पट्ठों का, 1.5 साल एज है इनकी। ये 50,000 का पेयर है। 50,000 रुपए का पेयर है। माशाल्लाह जी एहतशाम भाई। सर ये 12 बैंड का मेल है। शाम भाई कौन सा मेल है? 12 बैंड। ठीक है शाम भाई। ये पेयर हो तो लाख रुपए का है, मेरे पास अकेला मेल पड़ा है। ये मेल आपको फुल एंड फाइनल मिल जाएगा 35 का। ले जी 35,000 रुपए का। ग्रैंड एलेक्सस का मेल है, एज जो है इसकी अभी साल का भी नहीं है, मैक्सिमम 10 महीने का मेल है। ठीक है। ये मिल जाएगा लाख रुपए का। 1 लाख रुपए का मिल जाएगा। शाम भाई इसके थोड़े से जो पर है नहीं, वो जरा खराब हुए थे, छोटे केज में रखा हुआ था। ठीक है, वो शाउट करेंगे तो इंशाल्लाह सेट हो जाएगा हफ्ते में। माशाल्लाह तितर भी रखे हुए हैं। जी जी। पहली दफ़ा मैं अपने चैनल पर इनकी वीडियो अपलोड करने लगा हूँ। आज से पहले ये मेरे चैनल पर तितर की वीडियो नहीं आई है। तो माशाल्लाह इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं? ये सर 18,000 का पेयर है पाइड। ये बताएंगे किस नस्ल का तितर है? जी किस नस्ल का? ये पाइड है, ईरानी। ईरानी जी ईरानी दखनी तितर। शाम भाई नंबर तो आपका टॉप पे शो हो रहा है, एक दफ़ा फिर कंफर्म करें व्यूवर्स को। 0347 000 6567। ठीक हो गया। माशाल्लाह जी देख सकते हैं एहतशाम भाई के सेटअप पे बर्ड से रिलेटेड हर किस्म की आइटम, इनका दाना, इनके बर्तन, इनकी कैल्शियम और इनकी मेडिसिन, और इसके अलावा केजीज भी एहतशाम भाई के पास मौजूद होते हैं। कार्गो केजीज भी अवेलेबल होते हैं और टावर केजीज, हर किस्म के केजीज मौजूद होते हैं। व्यूअर्स उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।